अरे ताई, अपनी भैंस ये ले जाओ, सारा धान खागी। किसे कह रहा? मैं सलमान खान से कह रहा। अरे तुझे ही कह रहा, अपनी भैंस ये ले जा। बहुत सीढ़ी का जहाँ से लिख रहा यही ठोक दूंगा। बड़ी सुअर है ताई तो, ले से ही खेल दूं अभी। बहन चोद, ये तो दोनों ही आतंकवादी।